الحمد لله رب العالمين نحمده نصلي على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فويل للذين يكتبون الكتاب بايديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت ايديهم وويل لهم مما يكسبون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہماری تقریر کا موضوع ہے بائبل سے قرآن تک اور میں یہ ضروری سمجھتا ہوں کہ بائبل پر مفصل بات کرنے سے پہلے ہمارا یعنی مسلمانوں کا عقیدہ کتب آسمانی کے متعلق کیا ہے آپ جانتے ہوں گے ہر مسلمان جانتا ہے کہ اللہ رب العزت نے انسانیت کی رہنمائی کے لیے کہ انسان صحیح راستے پر رہے اللہ کی مرضی کے حساب سے اس دنیا میں اپنی زندگی کو گزارے اس کی منشا کیا ہے اس کو یہ بات پتہ چلے اس کی خاطر اللہ رب العزت نے ہر زمانے میں رسولوں کو نبیوں کو بھیجتا رہا بس اتنا ہی نہیں کہ ہر زمانے میں رسولوں اور نبیوں کو بھیجا اس نے بلکہ ہر زمانے میں اللہ رب العزت نے رہنمائی کی خاطر وحی کو اتارا کتابوں کو بھیجا اور یہ دلیل قرآن میں صاف صاف ہمیں سورۃ الرعد 13 نمبر کی سورت اور 38 نمبر کی آیت میں ہے لِکُلِّ اَجْلٍ کتاب کہ ہر اجل کے لیے ہر زمانے کے لیے کتاب نازل کی گئی ظاہر ہے ہر زمانے کے لیے اگر کتاب نازل کی گئی تو اسرائیل کے اندر بھی کتنے سارے انبیاء آئے تو ان پر بھی کتاب نازل ہوئی ہوگی یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم کو ساری کتابوں کے نام معلوم ہو کیونکہ اگر یہ بات کہہ دی گئی کہ ہر زمانے میں کتاب نازل ہوئی ہے ہر زمانے میں لوگوں کے پاس میں کتاب آئی ہے تو ظاہر ہے ہندوستان میں بھی آئی ہوگی جاپان میں بھی آئی ہوگی جہاں بھی آبادی رہی ہوگی وہاں پر کتاب آئی ہے لیکن قرآن کے اندر ہم کو ساری کتابوں کے نام نہیں ملتے چار کتابوں کے نام قرآن کے اندر ہم کو ملتے ہیں اور اس میں سے 3 کتابیں بنی اسرائیل کے انبیاؤں پر اتری سب سے پہلی کتاب کا نام جو ہم کو معلوم ہے وہ توریت ہے توریت موسیٰ علیہ السلام کے اوپر نازل ہوئی موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کے انبیاؤں میں سے ایک ہیں زبور جو دوسری کتاب کا نام ہم کو معلوم ہے قرآن کے اندر اس کا ذکر ہے یہ کتاب داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی اور داؤد علیہ السلام بھی بنی اسرائیل میں سے ایک انبیاء ہیں تیسری کتاب انجیل عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی اور عیسیٰ علیہ السلام بھی بنی اسرائیل کی طرف ہی بھیجے گئے تھے اور چوتھی کتاب جس کا نام ذکر ہے قرآن میں اور وہ آخری کتاب ہے القرآن جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہوئی ہم مسلمان یہ ہمارا ایمان ہے عقیدہ ہے کہ ہم ساری کتابوں کے اوپر ایمان لاتے ہیں اگر ہم ان میں سے ایک بھی کتاب کے اوپر ایمان نہ لائے تو ہم مسلمان نہیں رہ جاتے اور اسی جگہ پر ہم سارے انبیاؤں کو مانتے ہیں اگر ایک بھی نبی کو ہم رد کریں انکار کریں تو ہم مسلمان نہیں رہ جاتے بلکہ قرآن کے اندر تو یوں آتا ہے لا نفرق بین احد من رسلی تم جو ہو رسولوں کے بیچ میں انبیاؤں کے بیچ میں کوئی تفریق نہ کرو کسی کو اونچا نہ سمجھو کسی کو بڑا نہ سمجھو آپ کے لیے امت کے لیے سارے انبیاء برابر ہیں یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ ہم سارے انبیاؤں کو مانیں یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ آسمانی کتابیں جتنی بھی نازل ہوئیں اس کے اوپر ہمارا ایمان ہو ہماری گفتگو جس کتاب کے متعلق ہے وہ بائبل ہے دیکھیے اس بات سے دھوکہ نہ کھائیے کہ جب میں یہ کہہ رہا ہوں
कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनी इसराइल के तीन अंबियाओं के ऊपर किताबें नाजिल की, दाऊद अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम पर। और फिर मैं वो कह रहा हूँ कि बाइबल के मुतालिक मेरी गुफ्तगू है, तो यहाँ से ये धोखा ना खाइए कि तौरेत, जबूर और इंजील यही बाइबल है, जबकि ईसाई हजरत और यहूदी भी इस बात का दावा ज़रूर करते हैं कि जिस तौरेत को हम मानते हैं वही किताब के बारे में आपकी किताब कहती है। ईसाई मिशनरी तो ये उनका मिशन है, बल्कि मुसलमानों से जब वो मिशन करते हुए मुलाकात करते हैं, अपनी दावत को पहुंचाने की कोशिश करते हैं, तो उनका भी यही दावा रहता है कि जब तुम्हारा कुरान हमारी इंजील के मुतालिक कहता है कि इंजील नाजिल हुई है और बाइबल नाजिल हुई है, तो आप बाइबल का इनकार कैसे करते हैं। सच्ची बात तो यह है कि कुरान के अंदर कहीं पर भी एक आयत भी ऐसी नहीं है जहां पर यह बात का जिक्र हो कि बाइबल अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ है। कुरान के अंदर जिस बात का जिक्र है वो इंजील ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ, इस बात का जिक्र है। कुरान के अंदर जो जिक्र है, तौरेत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ, जबूर दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ, लेकिन कहीं पर भी ये बात का जिक्र नहीं है कि बाइबल उन अंबियाओं के ऊपर नाजिल हुआ। यहूदी हजरात के नज़दीक जो उनकी मजहबी किताब का नाम है, वो बाइबल तो नहीं इस्तेमाल करते, लेकिन उसको तनक बोलते हैं। तनक ये शॉर्ट फॉर्म है। शॉर्ट फॉर्म किस चीज़ का? त से तौरेत, न से नबीहिम, नबीहिम मतलब प्रॉफेट्स, अंबिया, और क से कुतुबिम, कुतुबिम मतलब राइटिंग्स, किताबें जो बाद के लोगों ने लिखी हैं। तो उनकी वो तनक को लेकर के ईसाई हजरात अपनी किताबों को मिला करके तब जाकर के ये बाइबल बनती है। तो बाइबल ये अलहिदा किताब है जो ईसाई हजरात के पास में मौजूद है। एक बात और मैं बता दूं कि जो किताबें हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर या हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर या हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर या और रसूलों पर नाजिल हुई हैं कुरान से पहले, वो किताबें जो हैं वो महदूद उसी जमाने के लिए हुआ करती थी और उन्हीं लोगों के लिए हुआ करती थी। ये बहुत अहम बात हुई कि जब वो किताबें उसी जमाने के लिए हैं, उन्हीं लोगों के लिए हैं, तो उन किताबों को प्रिजर्व करना, इंटैक्ट करना, महफूज करना हमेशा के लिए उसका कोई माने नहीं है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये अपने ऊपर जिम्मा नहीं लिया कि पुरानी किताबों को वो महफूज रखे, कायम रखे, इंटैक्ट रखे, बल्कि जब कुरान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया तो ये मंशा रहा कि कुरान हमेशा के लिए और ता क़यामत तक के लिए। और यही वजह है कि कुरान के अंदर एक आयत ऐसी मिलती है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद अपने ज़िम्मे लेते हैं, सूरतुल हिज्र 15 नंबर की सूरत और 9 नंबर की आयत में, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि मैं ही इस कुरान को नाजिल किया हूँ और मैं ही इसकी हिफाजत करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने ज़िम्मे लिया है कुरान की हिफाजत करने का, और यही वजह है कि कुरान महफूज है, दूसरी किताबों की तरह नहीं कि वो महफूज ना रह सके। ये अल्लाह की जिम्मेवारी है, इस वजह से कुरान महफूज है। अगर मुसलमानों के भी ये बस में होता या उन्हीं के हवाले होता तब भी ये मुमकिन ना हो पाता कि कुरान महफूज हो, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी हिकमत से कुरान को महफूज रखा, ये अल्हम्दुलिल्लाह उसका शुक्र है और उसी की मसलहत है। जब वो किताबें जो पहले आई वो उसी महदूद वक्त के लिए थी, तो हमको ये भी ईसाइयों की तरफ से या गैर मजहब के मानने वालों की तरफ से ये बात कहीं से भी नहीं मिलती कि तौरेत जो उनके पास में है वो मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और फिर उसके बाद में तौरेत उनको मिली, या दाऊद अलैहिस्सलाम पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और फिर दाऊद अलैहिस्सलाम ने तौरेत लोगों को सुनाई।
या ईसा अलैहिस्सलाम पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और ईसा अलैहिस्सलाम ने लोगों को इंजील सुनाई। इस तरीके से ईसाई हजरात के तरफ से हमको ये बात नहीं मिलती, जबकि हम ये तस्लीम करते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए, दाऊद अलैहिस्सलाम पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए, ईसा अलैहिस्सलाम पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए। ये बात जो है मुसलमानों का अकीदा है, मुसलमान इस बात को मानते हैं, लेकिन ईसाई हजरात इस बात को तस्लीम नहीं करते। तो हकीकत तो ये है कि उनकी बाइबल से और हमारा अकीदा जो है कि ईसा अलैहिस्सलाम पर इंजील नाजिल हुई, ये साबित होता है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर इंजील नाजिल हुई है। लेकिन ईसाई हजरात इस बात से उनको इत्तेफाक नहीं है कि ईसा अलैहिस्सलाम पर कुछ नाजिल हुआ और वो ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ से ना ही पेश कर पाते हैं। जो बाइबल ये हमारे पास में पेश करते हैं या जिस बाइबल को वो मानते हैं उसका नाम जरूर वो इंजील रखते हैं। जैसे इंजील अगर ट्रांसलेट करें ग्रीक के अंदर तो उसको गॉस्पल्स बोलते हैं, गॉस्पल। तो इनके पास में गॉस्पल अकॉर्डिंग टू मैथ्यू है, मतलब इंजीले मता है। गॉस्पल अकॉर्डिंग टू लूक है, यानी इंजीले लुका है। गॉस्पल अकॉर्डिंग टू मार्क है, यानी इंजीले मार्कस है। गॉस्पल अकॉर्डिंग टू जॉन है, यानी इंजीले यूहन्ना है। तो ये इंजील जो मैथ्यू के हिसाब से है या लूका के हिसाब से है या यूहन्ना के हिसाब से, ये इनके पास में कोई ऐसी इंजील नहीं है जो नाजिल हुई ईसा अलैहिस्सलाम पर। इनके पास में ऐसी कोई किताब नहीं है। जो हम यकीन करते हैं कि इंजील नाजिल हुई हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर, इस तरीके से बाइबल के अंदर कोई किताब ऐसी मौजूद नहीं है जहां पर ये बात पेश हुई है कि ये इंजील जो ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई है, बल्कि इनके पास में मैथ्यू, मार्क, लूक और जॉन है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा अकीदा तो बिल्कुल साफ है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर इंजील नाजिल हुई। लेकिन ये बाइबल जो जिसके ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे, ये बाइबल हकीकत में फिर क्या है? अगर ये तौरेत जो मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई वो नहीं, अगर ये जबूर जो दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई वो नहीं, अगर ये इंजील जो ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई वो नहीं, तो फिर ये बाइबल क्या है? हकीकत तो ये है कि जब हम ईसाई हजरात से ये सवाल रखते हैं कि बताइए ये बाइबल क्या है, तो फिर वो यही कहते हैं कि ये बाइबल अल्लाह का कलाम है, वर्ड ऑफ गॉड है। कैसे वर्ड ऑफ गॉड है, इसका उनको कोई इटियोलॉजी नहीं है, कोई बैकग्राउंड नहीं है, कोई हिस्ट्री नहीं है कि किस तरीके से ये वर्ड ऑफ गॉड है। लेकिन इसके ऊपर तफसीर से बात करने से पहले मैं ये ज़रूरी समझता हूँ कि आज जो मुख्तलिफ किस्म की बाइबल दरियाफ्त है, जो हमारे पास में मौजूद है, उसके बारे में थोड़ा सा हम जान लें। देखिए, बाइबल ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक बाइबल है ईसाइयों के पास में। जिस तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह कुरान अगर मुसलमानों से पूछा जाए कि मुसलमानों तुम्हारे पास में कितना कुरान है, तो ये सवाल ही गलत होगा, क्योंकि मुसलमानों के पास में सिर्फ एक और एक ही कुरान है, इसके अलावा दूसरा कुरान नहीं है। लेकिन यही सवाल अगर ईसाइयों से पूछा जाए कि ये ईसाइयों तुम्हारे पास में कितनी बाइबल है, तो ये सवाल बजा होगा, क्योंकि ईसाइयों के पास में एक बाइबल नहीं है, कई बाइबल है। मिशनरी हजरात जो तबलीग करते हैं, जो मुसलमानों को और गैर ईसाइयों को क्रिश्चियनिटी की तरफ, ईसाइयत की तरफ बुलाते हैं, वो तो इस अकीदे को मानेंगे कि हमारे पास में बाइबल एक ही है। लेकिन हकीकत ये नहीं है कि बाइबल एक ही है। मैंने अपनी टेबल के ऊपर कुछ बाइबल सजा कर रखी है, वो इसी वजह से ये बताऊं कि ये बाइबल मुख्तलिफ बाइबल हैं, ये एक नहीं है सारी की सारी। जैसे मिसाल के तौर पर ये डुए वर्जन है, ये रोमन कैथलिक बाइबल कहलाती है। रोमन कैथलिक एक बड़ा फिरका है या बहुत बड़ा तबका है, जो पादरी होते हैं, बड़े बड़े झुब्बे पहनते हैं, वो रोमन कैथलिक्स हैं, जिनके अंदर फादर होते हैं, ब्रदर होते हैं, फिर पोप होता है, फिर बिशप होता है। उस तरीके से वो रोमन कैथलिक्स की बाइबल मुख्तलिफ है, और वो है डुए वर्जन, रोमन कैथलिक वर्जन। ये दूसरी बाइबल से मुख्तलिफ क्यों है?
क्योंकि इसके अंदर 73 किताबें हैं, ज्यादा किताबें हैं इसके अंदर, 73 किताबें। वो 73 किताब कैसे ज्यादा है, क्या ज्यादा है, इंशाल्लाह आगे हम बात करेंगे। लेकिन इसके अलावा दूसरा बड़ा फिरका है वो है प्रोटेस्टेंट्स। प्रोटेस्टेंट्स के पास में वो 66 किताबें हैं। ये किताब, ये बाइबल जो है वो प्रोटेस्टेंट बाइबल है, जिसके अंदर 66 किताबें, 66, 7 किताबें इससे कम हैं। अब प्रोटेस्टेंट्स के अंदर, प्रोटेस्टेंट्स प्रोटेस्टेंट कैसे हुए, उसकी वजह यह है कि रोमन कैथलिक क्रिश्चियंस जो हैं वो बाइबल को उतनी अहमियत लिटरली नहीं देते थे। बाइबल को वर्ड बाय वर्ड उसके हिसाब से, उसको लिटरली वर्ड बाय वर्ड नहीं पढ़ते थे। प्रोटेस्टेंट इसके ऊपर प्रोटेस्ट करना शुरू किए और उसके ऊपर एतराज करना शुरू किए उन किताबों के ताल्लुक से जो बाइबल में है, और तब से उन्होंने बाइबल को कहा कि लिटरली हमको मानना चाहिए, उसको गौर से, उसके वर्ड बाय वर्ड देखना चाहिए, और वहां से उन्होंने बाइबल के ऊपर मतलब ध्यान देना शुरू किया। बाइबल पर जब ध्यान देना शुरू किए तो बाइबल उनकी रोमन कैथलिक की तो रोमन कैथलिक ही रही, लेकिन प्रोटेस्टेंट्स की किंग जेम्स वर्जन जो कि ये है किंग जेम्स वर्जन, वो किंग जेम्स वर्जन से मुख्तलिफ और वर्जन्स में तब्दीलियां होने लगी। अब किंग जेम्स वर्जन प्रोटेस्टेंट की दूसरी बाइबल है, न्यू इंटरनेशनल वर्जन। ये न्यू इंटरनेशनल वर्जन है जिसके अंदर भी 66 किताबें हैं, लेकिन 66 किताबों के साथ साथ में इसके अंदर और भी कुछ थोड़ा बहुत हेर फेर है, तभी तो किंग जेम्स वर्जन जो अपनाते हैं या जो लोग अपनाते हैं वो न्यू इंटरनेशनल वर्जन भी अपनाते हैं, लेकिन न्यू इंटरनेशनल जो अपनाते हैं ईसाई वो किंग जेम्स वर्जन को नहीं अपनाते हैं। एक और बाइबल आप देखेंगे, ये छोटी मोटी बाइबल है जिसका नाम है न्यू वर्ल्ड ट्रांसलेशन। ये बाइबल इन सब से मुख्तलिफ है, बल्कि इतनी मुख्तलिफ है कि ये सारे ईसाई अपने आप को ईसाई कहते हैं, लेकिन इस बेचारे लोगों को जो इस बाइबल को मानते हैं इनको ईसाई तस्लीम ही नहीं करते। ये और बात है कि ये बाइबल को जो मानते हैं वो अपने आप को पक्के ईसाई समझते हैं और बाकी को वो नहीं समझते ईसाई। ये जो अपने आप को कहलाते हैं या इनको जो इनका नाम जो पड़ा हुआ है वो जहवा विटनेसेस है। जहवा ये नाम है गॉड का, उनके नज़दीक बाइबल के अंदर जो जहवा एक नाम है गॉड का, उस नाम से ये चर्च बना हुआ जहवा विटनेसेस। ये बाइबल जो है ये भी 66 किताब है, लेकिन इसके अंदर खास जो चेंजेस हैं वो ये है कि दूसरी बाइबल के अंदर अगर जो जहवा वर्ड, जहवा यहवा वर्ड है, वो दूसरी बाइबलों में जैसे न्यू इंटरनेशनल वर्जन में या किंग जेम्स वर्जन में या रोमन कैथलिक वर्जन के अंदर यहवा नाम ही नहीं है बाइबल में, बल्कि यहवा नाम की जगह पर जो वो ट्रांसलेट करते हैं लॉर्ड। तो जहां भी आप रोमन कैथलिक बाइबल में या प्रोटेस्टेंट बाइबल में किंग जेम्स वर्जन के अंदर आप लॉर्ड देखें तो समझ जाएं कि वहां पर यहवा है या जहवा है। यहवा और जहवा इंशाल्लाह कभी और मौका मिला तो तफसील बताएंगे कि ये यहवा है कि जहवा है और ये यहवा जहवा किस तरीके से हुआ, लेकिन यहां पर इस बाइबल में, इनकी बाइबल में जहवा नाम बाकायदा है। तो जहवा नाम के साथ में ये बाइबल पब्लिश हुई है, और भी थोड़ी बहुत हेर फेर है इसके लिए ये मुख्तलिफ बाइबल हुई, ये उन बाइबल जैसी नहीं है। बाइबल में फिर ये मालूम हुआ कि बहुत सारी गलतियां हैं, जैसे किंग जेम्स वर्जन के अंदर ये जो शुरू की बाइबल, सबसे पहले जो बाइबल छपी है इंग्लिश के अंदर वो ये है डुए वर्जन 1584, बहुत पहले, सबसे पहली ओरिजिनल जो है ये डुए वर्जन है। लेकिन डुए वर्जन जो है मार्टिन लूथर जब आए प्रोटेस्ट किए और उसके बाद में प्रोटेस्टेंट्स शुरू हुए 16वीं सदी में, और प्रोटेस्ट करने के बाद में तब ये नई बाइबल तब्दील हुई। तो 1611 के अंदर किंग जेम्स वर्जन हुई सबसे पहली प्रोटेस्टेंट बाइबल। अब ये सबसे पहली प्रोटेस्टेंट बाइबल जो किंग जेम्स वर्जन आई, बाद में कितनी बार रिविजन हुए, कितनी बार इसके अंदर सुधार आया, इसका मैं ब्यौरा नहीं कर रहा हूँ और इसके पीछे मैं ट्रैक नहीं रखा हूँ, बल्कि स्कॉलर्स ये बताते हैं कि रिविजन के ऊपर रिविजन के ऊपर रिविजन के ऊपर रिविजन के बाद रिविजन, रिविजन के बाद रिविजन, ये होता गया और 4-5 रिविजन करते करते वो आए रिवाइज स्टैंडर्ड वर्जन RSV। अब रिवाइज स्टैंडर्ड वर्जन RSV 2 मरतबा छपा, यह है
रिवाइज स्टैंडर्ड वर्जन 1952, 1952 के अंदर रिवाइज स्टैंडर्ड वर्जन छपा। साथ साथ में रिवाइज स्टैंडर्ड वर्जन वाले जो है रोमन कैथलिक को भी, उसको भी, रोमन कैथलिक के बाइबल को भी उन्होंने रिवाइज किया और रोमन कैथलिक वर्जन भी उनके पास में है। ये है रोमन कैथलिक रिवाइज स्टैंडर्ड वर्जन। तो ये मुख्तलिफ हुई प्रोटेस्टेंट रिवाइज स्टैंडर्ड वर्जन से। फिर उसके बाद में जब उसके अंदर कुछ चेंजेस हुई रिवाइज करने के बाद में, तो ये चेंजेस लोगों को हजम नहीं हुई, उसके ऊपर प्रोटेस्ट होना शुरू हुआ, हंगामा हुआ, और हंगामा होने की वजह से जो उन्होंने चेंजेस किए थे उनको मजबूरन उसके अंदर वापस लाया गया। इंशाल्लाह इन बातों पर और तफसील से बात होगी। तो वो चेंजेस लाने की वजह से उनको नई बाइबल फिर से छापनी पड़ी, वो है 1971 रिवाइज स्टैंडर्ड वर्जन। ये 1971 रिवाइज स्टैंडर्ड वर्जन, वो सारी बातें वापस ले आई गई। उसी तरीके से ये गुड न्यूज बाइबल है जिसके अंदर ये रोमन कैथलिक की हायर वर्जन है। रोमन कैथलिक की हायर वर्जन का मतलब ये है कि अगर डुए वर्जन के अंदर 73 किताबें हैं तो गुड न्यूज बाइबल के अंदर 81 किताबें हैं। इंशाल्लाह और तफसील से हमारी बात अगले एपिसोड्स के अंदर होगी जब हम अगली मरतबा मिलेंगे। तब तक के लिए मैं उन्हीं आयतों से अपनी बात को ख़त्म करता हूँ जिन आयतों से मैंने अपनी बात को शुरू की थी। वो है सूरतुल बकरा 2 नंबर की सूरत 79 नंबर की आयत में, जहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं फ़वाइदुल लिल्लज़ीना यक्तुबून अल-किताब बिअयदीहिम, के लानत हो उन पर जो अपने हाथ से किताब को लिखते हैं, सुम्मा यकूलूना हादा मिन इंदिल्लाह, और फिर कहते हैं कि यह अल्लाह की तरफ से है, लियश्तरू बिही समनन कलीला, ताकि उससे थोड़ा सा माल कमाएं, बाइबल छाप करके उसको बेचें और थोड़ा सा माल कमाएं, लियश्तरू कलीला, थोड़ा सा माल कमाएं, फवैलुल लहुम मिम्मा कतबत अयदीहिम, तो लानत हो जो कुछ वो लिखते हैं, फवैलुल लहुम मिम्मा यक्सबून, और लानत हो जो कुछ भी वो कमाते हैं। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।